कैसा लगा यहाँ पे? हेलो फ्रेंड्स, हम लोग जा रहे हैं अभी, कहाँ जा रहे हैं? लांगमुकु, जो कि डिलाई में है और बहुत ही सुंदर वाटरफॉल है। तो हम लोग बाइक से जा रहे हैं और कुछ लोग हमारे दोस्त गाड़ी से आ रहे हैं। तो आप लोग देखिए कैसा लगता है आपको वीडियो। तो फ्रेंड्स, हम लोग यहाँ पे पहुँच चुके हैं लांगमुकु वाटरफॉल। बहुत ही उमस है और जैसे कि आप रास्ता देख रहे हैं, ये सकरा रास्ता, यहाँ से हमें पार होके जाना है। आ जाओ हम लोग। ये कन्वीनियंस के लिए सीढ़ी भी लगाया हुआ है। आप कहाँ भाई? इधर इधर नहीं जा सकते, इधर ही जा सकते पड़ेगा। Oh.